पहाड़ों के बीच बसे एक छोटे से गांव में रहता था वीर, एक प्यारा सा बच्चा। बहुत अच्छा बच्चा था, लेकिन अंधेरे और तूफान से डरता था। याद रखो बेटा, असली वीर वही होता है जो डर पर जीत पाता है। तभी वीर ने देखा एक नन्ही चिड़िया बारिश में कांप रही थी। डर तो था, लेकिन वीर ने हिम्मत दिखाई। वह बाहर गया और चिड़िया को बचा लिया। सुबह होते ही चिड़िया सुनहरी रोशनी में बदल गई और एक जादुई परी बन गई। उस दिन वीर ने डर को हरा दिया और वह बन गया सच्चा वीर। सामना करो। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये कहानी पसंद आई, ऐसी और मजेदार कहानियाँ देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए और सब्सक्राइब कीजिए।